अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पास ये एक एसी है, विंडो एसी जामल का एसी है, जामल कंपनी का। इसको प्रॉब्लम है कि ये इसकी मोटर जो है 1 या 2 मिनट चलती है, उसके बाद वो साउंड देना शुरू कर देती है। अभी इसको चलाते हैं और चेक करते हैं। ये देखें, ये देखें फ्रेंड, अभी ये आवाज़ इसकी आनी शुरू हो गई है। अभी देखें, मोटर ऑन है, चल रही है, लेकिन इसकी आवाज़ बंद हो चुकी है। ये एम्पेयर भी ठीक ले रही है। ये देखें, अभी फिर इसकी आवाज़ आनी शुरू हो गई है। ये मोटर को हम खोलते हैं और इसको देखते हैं कि इसको मसला क्या है। इसका फैन ब्लेड है, इसके नट है। तीनों इसके नट भी ओपन हो चुके हैं जी। अब सिर्फ मोटर को बाहर निकालना है। वायर इधर से इसकी या तो आपने काट देनी है या अंदर से निकाल लेनी है। ये इसकी मोटर है जी, देखें घूम रही है, लेकिन ये जो है साउंड कर रही है। इसको अब इस खोल के देखते हैं इसको मसला क्या है। इसको खोलने के लिए आपके पास एक एलकी होनी चाहिए। ये 7 नंबर है, 7 नंबर नहीं आएगी, इसको आएगी 1/4 की। ये देखें 1/4 की एलकी है ये।
इधर से नहीं खुल रही, इधर से 9 नंबर इसको डालते हैं फिर खुलेगी ये। और ये खोलने से पहले इसको थोड़ा साफ कर देते हैं, बहुत मिट्टी जमी हुई है इधर। रेंज साफ हो गई। अब मोटर, अगर आपके पास ये ड्रिल मशीन वाला नहीं भी है ना बुश, तो आपने इसको रेगमार की मदद से साफ कर लेना है। इसकी एक सिलाई है, तो टोटल 4 सिलाइयाँ आती हैं। इसको खोलने से पहले आपने इसको कुछ थोड़ी सी निशानी पर लगा लेनी है, ताकि ये टापा जो है इसका इधर ही फिट हो। ले ये मोटर है, ये देखें, ये बुश इसका जो है बिल्कुल ठीक है। ये बुश है ना जो इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम लग रही है। जी फ्रेंड, ये देखें, इसको प्रॉब्लम ये है कि बिल्कुल सूखा हुआ है ब्रश। इसको आप तेल लगा देंगे ना थोड़ा, तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। पहले आपने इसको साफ करना है थोड़ा स्प्रे वगैरह की मदद से, ठीक है। साफ करके आपने इसको मोबिल तेल लगा देना है, और कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत। ये आपके सामने हम लगा रहे हैं। इसको भी थोड़ा सा लगा देते हैं। चलो, खोली तो है ही फ्रेंड। जैसे आपने मोटर खोली थी, तेल लगा के वैसे ही आपने बंद कर देना इसको, ठीक है। ये देखें, जो मैंने निशान वगैरह लगाई थी, इसके बिल्कुल सामने रखना है इसको और बंद कर देना। और इसकी सिलाई थी जो, वो भी वैसे ही लगा देनी है जैसे आपने खोली थी। जी फ्रेंड, हमने इसकी एल की 4 की 4 ही लगा दी हैं। ये देखें, अभी मोटर आपके सामने कैसे रवा है। ये सिर्फ ये तेल लगाने की वजह से ऐसे हो गई है। ये साउंड कर रही थी, इसको जो बुश था जब वो बिल्कुल सूख गया था, इसलिए वो साउंड कर रही थी। अब हम इसको एसी में फिट करते हैं। ये एलकी आपके पास होना, ये वाली एलकी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये ब्लोअर को और फैन ब्लेड को खोलने में मदद करती है, ठीक है। पहले ब्लोअर को टाइट करना है और उसके बाद फैन ब्लेड। अब जी इसकी वायर के कनेक्शन करते हैं, ठीक है। और उसके बाद
मोटर को ऑन करते हैं। ठीक है फ्रेंड, ये तारें काट दी हैं जो मैंने, ये अंदर से निकल जाती तो बेहतर था, ये मैं जोड़ नहीं लगाने पड़ने थे फिर। ले जी फ्रेंड, इसके कनेक्शन हो गए हैं मोटर के, और अब हम इसको चलाएंगे और चेक करेंगे क्या ये बिल्कुल ठीक चलती है। ठीक है, ये जी हमारा कनेक्शन बोर्ड है। ये देखें, ये मोटर आपके सामने चल रही है, बिल्कुल ठीक है, और कोई साउंड वगैरह भी नहीं आ रही। इसको चलने देते हैं थोड़ी देर ताकि चेक हो जाए। लेकिन बहरहाल ये बिल्कुल ठीक हो चुकी है। अभी इसका बुश का प्रॉब्लम था, इसलिए ये साउंड दे रही थी। अब इसको बंद कर देते हैं। ठीक है फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।